साथियों, आज माँ सोचा क्यों ना घर पर गुड़िया का चित्र बनाया जाए। दरअसल साथियों, आज मेरी दीदी माँ के साथ बाजार जाती है तो उसको वहाँ पर एक गुड़िया का चित्र पसंद आता है और वह माँ से कहती है, माँ मुझे ये गुड़िया का चित्र पसंद है, आप मुझे दिला दो। तो माँ जाकर दुकान वाले से पूछती हैं तो वह गुड़िया का चित्र तो बहुत महंगा होता है। तो माँ उसको बिना खरीदे दीदी को लेकर घर आ जाती है। तो दीदी कहती है, माँ मुझे वह गुड़िया बहुत पसंद थी लेकिन आपने नहीं दिलाई। तो माँ दीदी को सरप्राइज देने के लिए मक्का लेकर एक कागज को काटकर उस पर मक्का को चिपका देती है और फूल बना लेती है और कार्डबोर्ड को गुड़िया के आकार में काटती है। अब जो बना वह देखने से पहले रुक जा बच्चे, ये बच्ची बहुत मेहनत कर रही है। तू इसकी वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर। कमेंट में जय माता दी लिख लास्ट में। माँ ने तो बहुत सुंदर सा गुड़िया का चित्र बना दिया और दीदी को बहुत पसंद